आयुर्वेदिक कफ सिरप है और इसका नाम है कफ राहत। किसी भी टाइप के कफ, बलगम वाली कफ या खांसी में यूज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां डाले गए हैं, जैसे जस्ती मधु, तुलसी, कंठकारी, वनस्पा, वासा, पिपली, कुलंजन, तुलसी पत्रा, शुंठी, सत पुदीना, शहद और चीनी। इसको किस किस रोग में इस्तेमाल किया जाता है? तो खांसी, श्वास, स्वर भंगा, हेल्पफुल इन ऑल टाइप्स ऑफ ड्राई एंड प्रोडक्टिव कफ, क्विक रिलीफ फ्रॉम कोल्ड, सोर थ्रोट, ब्लॉक नोज। लेकिन आपको इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेना चाहिए।